रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। प्यारे व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। जैसे कि सर्दियां आ गई हैं, गला ख़राब हो गया है, गले में ख़राश है, खांसी है, ज़ुकाम है, नज़ला है या फिर है सीने में जकड़न, तो आपने घबराकर डॉक्टरों के पास नहीं भागना। मेडिसिन से जहाँ रिलीफ मिलता है वहाँ उनके साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत होते हैं। तो कोशिश किया करें प्यारे व्यूवर्स के होम रेमेडीज़ से इलाज करने की। अगर होम रेमेडीज़ से ही बेहतर हो जाता है तो दैट्स वेल एंड गुड, हमें डॉक्टरों के पास जाना ही नहीं पड़ेगा। चलिए आज की रेमेडी की तरफ। आज मैं आपके लिए मीठा अंडा बनाऊंगी। इसके लिए मैंने हाफ मग मैंने दूध लिया है, देसी घी है, चीनी है, 2 अंडे हैं, 2 अदद इलायची है। अगर आप देसी अंडे में बनाना चाहते हैं तो देसी अंडे भी बना सकते हैं। मेरे पास देसी अंडे अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं इन्हीं अंडों से काम चलाऊंगी। दो टेबलस्पून हम चीनी लेंगे, ये दूध इसमें शामिल कर देंगे। ये चीनी हम इसके अंदर फेंट लेंगे ताकि इसमें घुल जाए चीनी। यानी बस आपने अच्छी तरह इसको फेंट लेना है। एक पैन में हम लेते हैं देसी घी, 2 अदद इलायची डालती हूँ इसके अंदर। घी गर्म होता है तो फिर अंडे डालती हूँ। ये प्यारे व्यूअर्स, आप जब भी बच्चों का गला ख़राब हो, सीने में जकड़न हो, तो आप बच्चों को दें, बड़ों को दें, इससे बहुत रिलीफ मिलता है। और ये है कि इसके बाद आपने 1-2 घंटे पानी नहीं पीना। ये बहुत ही आजमूदा रेमेडी है। इसको हम डालते हैं अब इसके अंदर। ये देखें प्यारे व्यूअर्स, आंच आपने कर देनी है स्लो, और ऐसे आपने इसको पका लेना है। ये इतना मज़े का लगता है कि वैसे भी खाना हो तो आप खा सकते हैं इसको, गला ना भी ख़राब हो। लेकिन ये है कि आपने इसके बाद पानी नहीं थोड़ी देर पीना। ये आपने इतनी देर तक इसको फ्राई करना है जब तक ये जो इसका कच्चापन है या इसका ये पानी थोड़ा सा निकल आता है चीनी की वजह से, वो खुश्क हो जाए। लाते जाना ताकि नीचे ना ये लगे। ये रेमेडी इतनी जल्दी बन जाती है, आसान भी इतनी है और असर भी माशाल्लाह बहुत करती है। ये प्यारे व्यूअर्स देखें कितने मज़े का बना है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये मेरी आसान सी रेमेडी पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, ताकि जो प्यारे व्यूअर्स हैं दूसरे, वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकें और खुश रहें और खुशियाँ बाँटें। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।